ब्राह्मी या शंख पुष्पी का तेल सिर पर लगाने से मानसिक तनाव और सिरदर्द में राहत मिलती है। गाय का शुद्ध घी नाक में डालना नस्य क्रिया सिरदर्द में बेहद फायदेमंद माना गया है। आयुर्वेदिक तरीके से दर्द से छुटकारा। अदरक और नींबू का रस मिलाकर बना पेस्ट माथे पर लगाने से सिरदर्द तुरंत कम होता है। पूरी तरह प्राकृतिक उपाय। इन प्राकृतिक उपायों से सिर दर्द को कहें अलविदा। आजमाएं और तुरंत आराम पाएं बिना साइड इफेक्ट के।